हेलो दोस्तों जो आज हम बात करेंगे स्ट्रक्चर के बारे में। जो हमने रूप पे जो हमारा जो स्ट्रक्चर लगा है वो क्या क्या लगा हुआ है और इसका साइज़ क्या है और कितना डिस्टेंस हमने मेंटेन किए हैं, सब डिटेल के साथ अभी इसमें वीडियो में बताऊंगा। क्योंकि हमारा जो स्ट्रक्चर है 90% इंस्टॉलेशन हो चुका है। तो अभी चलते हैं, हम स्टार्टिंग करते हैं रेल्स से। क्योंकि पहले हमने स्ट्रक्चर और जो मॉडल का जो जिसमें मॉडल इंस्टॉल उसको रेल्स मैक्रो रेल्स लगाए हैं, तो रेल्स से उसके बाद हम वॉकवे पे आएंगे, उसके बाद सेफ्टी लाइफ पे, उसके बाद केबल ट्रे पे आएंगे। और ये कैसे एक एक करके हम इंस्टॉलेशन क्या एक एक करके मैं पॉइंट में आपको समझाता हूँ। तो सबसे पहले जो है हम ऊपर की तरफ आ गए हैं। यहाँ पे हमने मॉडल इंस्टॉलेशन के स्ट्रक्चर लगाए हैं। ये जो रेल्स है इसे बोलते हैं मैक्रो रेल्स। मैक्रो रेल्स बोले तो ये छोटा रेल्स है और इसका जो है लेंथ है, जो चौड़ाई लेंथ है यहाँ से यहाँ तक, ये 120 mm है। और ये जो है इसका हाइट जो है 150 mm है, 150 mm है। और इसका थिकनेस जो है 1.2 mm है। ये जो रेल्स इंस्टॉलेशन हुआ है बफिंग करके उसके बाद हमने इसको एडिसिव लगा के उसके बाद हमने रेल्स इंस्टॉलेशन किया। अब ये रेल्स इंस्टॉलेशन होने के बाद हमको यहाँ पे जो है कलर करना है। कहाँ पे? जहाँ पे ये छोटा छोटा जो है बफिंग पार्ट है, अगर इसको कलर नहीं करेंगे तो बारिश होगा तो ये जंग लग जाएगा। तो रेल्स इंस्टॉलेशन आप समझ गए कैसे किया, बफिंग कैसे करना है, एडिसिव कैसे लगाए हैं। स्ट्रक्चर ऑलरेडी इसका वीडियो बना चुका हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक मिल जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे वॉकवे के लिए। तो वॉकवे पे जाते हैं। वॉकवे में हमने क्या क्या इंस्टॉलेशन किए हैं। ये अपना वॉकवे लाइन होगा। वॉकवे जो हमारा 3 लाइन है, एक हॉरिजॉन्टल, एक वर्टिकल में है, और 3 लाइन जो है हॉरिजॉन्टल में है। तो एक यहाँ पे हो गया, 2 और 3। वॉकवे का जो साइज है, ये जो चौड़ाई है 3.5 mm है। और इसका जो लेंथ है एक वॉकवे का, ये जो है आपका 2.5 मीटर का है। तो ये गैल्वेन है, जीआई का है, ये जीआई का है। और उसके बाद तो ये जो वॉकवे इंस्टॉलेशन किए हैं, सबसे पहले हमने बफिंग किए। बफिंग करने के बाद फिर से हम एडिसिव लगाए, जैसे हमने रेल्स में लगाए थे। और उसके बाद हमने जीआई पाइप इंस्टॉलेशन किए। जीआई पाइप इंस्टॉलेशन इसलिए किए हैं और बफिंग और रेल्स इसलिए लगाए, एडिसिव इसलिए लगाए क्योंकि सेल्फ इसको जो हम इंस्टॉल करेंगे ये ड्रिलिंग करके इंस्टॉलेशन करना है। तो अगर ड्रिलिंग करके, क्योंकि इस पर जो है सीट पे हमको ड्रिल नहीं कर सकते, इसके वजह से इसलिए हमने रेल्स भी इंस्टॉलेशन किए हैं एडिसिव के थ्रू से। तो हमने रेल्स वॉक में इंस्टॉलेशन किए हैं बफिंग करके, फिर एडिसिव लगा करके, फिर जीआई पाइप इंस्टॉल करके, और फिर जो है ये 10x20 mm का सेल्फ टाइप स्क्रू है ड्रिलिंग वाला, वो डाल करके हमने इसको इंस्टॉलेशन किया। तो ये वॉक भी हो। उसके बाद हमने सेफ्टी लाइफ लाइन इंस्टॉलेशन किया है। ये जो है कम से कम 50 मीटर जो है इसका लेंथ है, जो हॉरिजॉन्टल लाइन है। तो सेफ्टी लाइफ लाइन हमने इंस्टॉलेशन किया है। ये भी हम एडिसिव के ही थ्रू से किए हैं। पहले हमने बफिंग किए, बफिंग के बाद एडिसिव डाले, उसके बाद हमने पोस्ट इंस्टॉलेशन किए। पोस्ट इंस्टॉलेशन के बाद हमने ये पे रोप लगा करके फिर हमने सेफ्टी लाइफ लाइन लगा दिया। अभी मैं आपको ये जो है नेक्स्ट चलते हैं केबल ट्रे पे। तो हमारा जो है डीसी का केबल ट्रे के लिए हमने 50 के केबल ट्रे यूज किए हैं हॉरिजॉन्टल लाइन में। अब वर्टिकल जो हम तीनों जो 50 के केबल ट्रे उसको इस लाइन में है एक, और एक वो और तीन लाइन में हमारा केबल ट्रे है। और तीनों लाइन में जो है ना 50 का केबल ट्रे है, मतलब 50x50 mm। इसका थिकनेस जो है 1.5 है। ये जीआई का ही है ये केबल ट्रे, लेकिन हम इसमें जो है नटबल जो यूज किए हैं एसएस का है। तो और ये तीनों को समेट करके हम नीचे जो ले जाएंगे वो 100 का केबल ट्रे है, वहाँ पे भी वो आज काम चालू है। तो मैं आपको उसका भी इंस्टॉलेशन दिखाता हूँ। इसका एसएस का नटबल्ट जो है M8/25 है, वो एसएस का नटबल्ट भी हम दिखाते हैं आपको, जो हमने टाइट किए हैं। वॉकवे में जैसे हमने एक वॉक में इंस्टॉलेशन किए वहाँ पे, तो हमने यहाँ पे गैप नहीं दिए, क्योंकि हमारे पास जो है ना ज्वाइंटर आया है नटबल्ट का, तो वो हमने ज्वाइंटर यूज किए हैं। ये जो नटबल्ट का साइज है ये 8x25 mm है। चलते आगे आपको दिखाता हूँ मैं केबल ट्रे का ज्वाइंटर और मिडिल क्लैंप पे और मिड क्लैंप और इंड क्लैंप जो हम जो असेंबलिंग करके रखे हैं उसके। तो केबल ट्रे का ज्वाइंटर है, ये जो है यहाँ पे हमने लगाए हैं। ये एसएस का नट बोल्ट है M8x25, ये एसएस का 302 ये नट बोल्ट हमने यहाँ पे यूज किया है। साथ में आपको मैंने बोला था वर्टिकल का केबल ट्रे दिखाऊंगा, तो ये आपका वर्टिकल का केबल ट्रे हो गया।
ऊपर एक हॉरिजेंटल, सेकेंड हॉरिजेंटल और ये थर्ड हॉरिजेंटल हो गया, और ये वर्टिकल हो गया, ये इधर से लेकर के यहाँ तक वर्टिकल वॉकवे हो गया। और ये इंड क्लैम्प हो गया, ये इंड क्लैम्प हो गया। इसमें एक एलेन बोल्ट वाशर और स्प्रिंग वाशर रहता है नीचे में इसके अंदर। और इसके बाद जो बीच में जो मॉड्यूल्स रहता है उसका ये जो है यहाँ पे मिड क्लैम्प हो गया, ये एलेन बोल्ट हो गया, ये वाशर हो गया प्लेन वाशर। इसके नीचे जो है आपका स्प्रिंग वाशर रहता है। इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चंस हो तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। नेक्स्ट हम दिखाते हैं कि केबल ट्रे का हमने 45 डिग्री करके इसको जो ऐसे कर ऐसे जा रहा, तो वहाँ पे हम दिखा रहे हैं आपको 45 डिग्री में। आगे मैं आपको इस पे बता दूं कि ये जो वॉकवे है ये 3.5 mm का है। इसका जो GA पाइप है 350 mm का हमने इसका लेंथ दिया है। और ये जो केबल ट्रे है, केबल ट्रे और इसके ऊपर आएगा MCS का पाइप, जो मॉडल क्लीनिंग सिस्टम रहता है क्लीनिंग के लिए, वो पाइप यहीं पे आएगा। तो ये हमने 300 का 400 300 नहीं है, मतलब 200 का मैंने हमने इसको कट करके लगाए हैं, ताकि GA पाइप भी हो जाए, सॉरी केबल ट्रे भी हो जाए और ये MCS का पाइप भी आ जाएगा। और वर्टिकल जो है, वर्टिकल 2 रेल्स के डिस्टेंस जो 12 mm है, और ये जो है हॉरिजेंटल जो है 11 से 54 है, सॉरी ये 1200 है और ये 11 से 54 करके है, जो कि इस एंड से और इसका स्टार्टिंग का डिस्टेंस है 11 से 54। मिडिल क्लैम्प का जो है 1134 आ रहा है, तो 11 से 54, क्योंकि हमको जो 20 mm जो है इसका गैप भी छोड़ना रहता है। तो यहाँ पे एक मॉडल्स का फ्रेम आ जाएगा, एक मॉडल्स का इधर का फ्रेम आ जाएगा। ये जो इधर से मॉडल्स इंड क्लैम्प है इधर से लगेगा, तो यहाँ पे आ जाएगा, फिर यहाँ से स्टार्टिंग होकर के फिर यहाँ पे जाएगा, ये यहाँ तक रहेगा। फिर यहाँ पे भी एक इंड क्लैम्प लगाया जाएगा। जो हम स्प्रिंग वाशर का बात कर रहे थे, ये हो गया। तो दोस्तों सब कुछ आपको डिटेल्स पता चल गया होगा कि वॉकवे, सेफ्टी लाइफलाइन, केबल ट्रे का साइज़ क्या है, रेल्स का साइज़ क्या है, हमने उसको क्या से इंस्टॉल किए, एक एक करके जो उसमें पॉइंट हैं। और इससे आपको कोई भी रिलेटिव क्वेश्चन हो तो कमेंट कीजिए, और मैं उस पर वीडियोस बनाऊंगा, क्योंकि हमारा सोलर प्लान चालू है, वर्क चालू है। तो इसी के साथ साथ मैं उसमें समझा पाऊँगा कि हाँ इस नेक्स्ट स्टेप में आपको ये वीडियोस दिखाऊंगा। अगला जो वीडियोस आएगा, हमने अर्थिंग पिट का डिगिंग भी किए हैं, उसका भी हमने वीडियोस बनाए हैं। शॉर्ट वीडियोस ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं, वो भी आप जा कर के शॉर्ट में देख सकते हैं। चलिए थैंक यू दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थोड़ा एक झलक देख लेगा है।